सेम यहाँ गाडर पुलिया में भी, क्योंकि वहाँ का असर तो यहाँ पर भी दिखाएगा, क्योंकि वो बंगाली कैंप था और ये गाडर पुलिया का हाल है। जो कि यहाँ पे भी गाड़ियाँ बहुत सारी जाम हैं, देख सकते हैं आप सभी लोग। ये गाड़ियाँ खड़ी हैं, अब आगे जाने की इजाज़त शायद नहीं दिया जा रहा है, क्योंकि गाड़ी आगे भी जाम है और 2 गाड़ी फंसी हुई है सामने, कार और एक पिकअप है शायद। हाँ, तो जाम है। अभी यहाँ पर भी बाढ़ आ चुकी है, यहाँ की भी वही दशा है जो बंगाली कैंप में थी। आप लोग देख ही सकते हैं, अभी भी पूरा कम नहीं हुआ है, पानी अभी भी आ ही रहा है, बट पूरा गाडर पुलिया डूब चुका है। वो कार को खिसका दिया है, ये बारिश जो है, सामने कार है, कार को खिसका के लेके चले गए। तो आप लोग सभी अंदाज़ा लगा सकते हैं कितना ही ज़ोर से बाढ़ आया होगा।